देखो दोस्तों, हमने केम खोल लिए। मैं अभी आपको केम दिखाता हूँ। और एक मिनट, ये रही वो केम। तो हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल आर के कार लालसोड़ में एक बार फिर से। तो दोस्तों, ये है मारुति अल्टो और इन सर को आप जानते होंगे, 2 बार आ चुके हैं और दिल्ली से आते हैं। जब मेरे पास ही अब काम कराने मेरे पास ही आने लग गए, दिल्ली से यहाँ आते हैं। तो अब इस गाड़ी में मैं प्रॉब्लम बता देता हूँ। देखो, एक तो इंजन का साउंड बहुत ख़राब है इसका, और प्लस देखो इसे जैसे अपन 40-50 चला रहे हैं तो देखो इसकी आवाज़ देखो, शायद मोबाइल में आ जाएगी। घू घू बहुत तेज आ रही है ना, घू घू आ रही है। ये देखो, ये देखो, मतलब साउंड इतना गंदा हो गया यानी चलने का। अगर अपन थोड़े बहुत यानी अगर स्पीकर वगैरह बजाएं तो हल्की आवाज़ में, तो स्पीकर की आवाज़ भी समझ में नहीं है कौन सा गाना चल रहा है, इतनी तेज साउंड है। तो ये सारी प्रॉब्लम है। और इंजन में काफ़ी बहुत गंदा नॉइज़ है, मतलब यानी इंजन में। तो चलो, ये सर जी इतनी दूर से आए हैं दिल्ली से, तो इनका काम करते हैं 1 नंबर। और ब्रेक ऑयल भी कम है गाड़ी में, शायद हैंड ब्रेक की लाइट आ रही है, ये पता नहीं क्यों आ रही है। चलो देख देंगे। तो चलो दोस्तों, आपको दिखाते हैं क्या क्या प्रोसेस है। और सर जी की हमारे पास कब से आके जुड़े हैं और इनने क्या प्रॉब्लम थी इनकी जो इन्होंने हमारे पास जुड़ना पड़ा इनको इतनी दूर से। और अब जब भी ये सर्विस कराने आते हैं तो दिल्ली से यहीं आते हैं मेरे पास। तो चलो दिखाते हैं आपको इनका सॉल्यूशन क्या क्या होएगा इनकी गाड़ी में। दोस्तों, मैं इन सर जी की गाड़ी की आवाज़ भी सुना देता हूँ आपको। ये देखो, गाड़ी की आवाज़ देखो। यानी एक्सीलेटर पे आवाज़ इतनी ज़्यादा है गाड़ी में, चढ़ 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 यानी बहुत ज़्यादा। तो इसका मतलब है सर जी की गाड़ी का टेपिट कवर खुलेगा, ये सब खुलेंगे और इसके टेपिट वगैरह चेक होंगे। देखते हैं क्या चीज़ में कमी निकलती है। बाकी इंजन की आवाज़ बहुत बेकार हो रही है, तो वो करेंगे हम। तो खोलते हैं। काफ़ी दूर से आए हैं सर, और आवाज़ गाड़ी की इतनी बकवास हो रही है, यानी चलने पर भी आवाज़ बेकार है और वैसे में भी आवाज़ बहुत बेकार है। तो चलो, इंजन की आवाज़ और यानी गाड़ी की रनिंग की आवाज़ सब ख़राब है, तो सब बना के देते हैं। तो सर जी से पूछते हैं लास्ट में काम कैसा लगा। क्योंकि ये क्या, एक बार ये पहले जुड़े थे, बस काफ़ी टाइम पहले जुड़े थे, मैं यूट्यूब पे देख के आए थे। लेकिन फिर ये जब से आए ना, जब से ये सर्विस भी मेरे पास ही कराने आते हैं दिल्ली से। तो चलो खोलते हैं गाड़ी को, फिर दिखाता हूँ। देखो दोस्तों, इसका पूरा इंटेक मैनिफोल्ड खोल दिया है, वो पड़ा ये सारा खोलने के बाद में अभी हेड के बोर्ड पे खोल दिया है। टेपिट कवर हटाएंगे और इसमें देखेंगे आवाज़ किस चीज़ की है, क्योंकि आवाज़ बहुत तेज़ कर रही है गाड़ी। और पिकअप नहीं है गाड़ी में, आवाज़ के साथ साथ पिकअप भी नहीं है। पिकअप भी बहुत ज़्यादा डाउन है गाड़ी का, बट आवाज़ इंजन की बहुत ही ज़्यादा साउंड आ रहा है इंजन से। तो ये सारी प्रॉब्लम दूर करेंगे, तभी इसको निकालते हैं, फिर आपको दिखाता हूँ। देखो इसमें क्या कमी है, जो भी कमी होगी वो डालेंगे। क्योंकि पहले हमने इस गाड़ी में टेपिट डाले हुए हैं, मैंने टेपिट चिड़ियाँ डाली थी, उसके बाद आवाज़ बिल्कुल 1 नंबर साइलेंट हो गई थी। अपन ने टेपिट चिड़ी डाली जब आवाज़ साइलेंट हो गई थी ना। हाँ। अभी दोबारा से आई है आवाज़ 10 किलोमीटर चलने के बाद 10,000 के बाद में आवाज़ थोड़ी साउंड बढ़ गया। तो अभी खोल के देखते हैं क्या कमी है। तो देखो दोस्तों, हमने केम खोल लिए। मैं अभी आपको केम दिखाता हूँ। और एक मिनट, ये रही वो केम। तो दोस्तों, ये मेरा भाई है जो मेरे साथ ही काम करता है। तो ये देखो, ये पूरी गेम ख़त्म है, इन्होंने ही खोल ली है। मैं कहीं चला गया था और आज मेरी क्या थोड़ा फीवर बहुत ज़्यादा हेवी हो रहा है मेरे को, तो मेरी कंडीशन भी ठीक नहीं है। देखो, अब इस गेम में आप लोगों को दिखा देता हूँ मैं। ये देखो, पूरी गेम ख़त्म है। देखो इसके रोकर की जो यहाँ से है ना, देखो यहाँ से पूरी गेम ख़त्म हो चुकी है। ये देखो इस पर धारियाँ देखो, ये देखो कितनी ज़्यादा है। ये देखो गड्ढे पड़ चुके हैं गेम में, मतलब ये देखो चारों, यानी एक भी, यानी तीनों पिस्टनों के वालों में से एक भी वाल ऐसा नहीं है जो यानी ख़त्म नहीं हुआ है। देखो गेम की हालत देखो कितनी बुरी हो रही है। अब इससे क्या, इंजन का जो साउंड है ना बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। तो अब हम ये पूरी गेम ही रिप्लेस करेंगे। और इसके टेपिट है, जो टेपिट हमने पिछली बार बना दिए थे बढ़िया तरीके से, अच्छे से, तो टेपिट वगैरह सही है। तो टेपिट भी चेंज होंगे और इसका टाइमिंग आइडिलर भी चेंज करेंगे, ये टाइमिंग बेल्ट भी चेंज करेंगे, ताकि सर जी को वही करीबन 30-40 हज़ार तक कोई दिक्कत ना आए। तो चलो खोल दिया, अब करते हैं इन सबको चेंज। तो देख लो, चलो इसकी सफाई करो। तो ये देखो दोस्तों, हम इस गाड़ी में केम सापट चेंज कर रहे हैं।
तो देखो ये है ओरिजिनल, ये देखो यानी QR कोड मार्क्स, ये देखो यानी ओरिजिनल MGP के डाल रहे हैं, ऐसी वैसी नहीं डाल रहे कि कोई भी लोकल उठा के डाल दी, पर ओरिजिनल डाल रहे हो। और हमेशा ये याद रखो, ओरिजिनल पार्ट डालोगे ना आप, तो आपकी गाड़ी में वही आवाज़ बनेगी जो कंपनी से आती है ओरिजिनल। अगर आप पार्ट्स में थोड़ी भी अगर हेरफेर करोगे ना, तो फिर ये मान के चलो यानी वो वॉइस नहीं बन पाएगा जो अपन बनाना चाहते हैं, जो अपन को चाहिए होता है। तो अगर बेस्ट काम है तो ये देखो, ये पड़ी पुरानी, अब ये नई डाल रहे हैं ओरिजिनल। अब इस गाड़ी में एक नई जान बनेगी, एक नया माइलेज, यानी एक नया यानी कि गाड़ी का लुक आ जाएगा, मतलब जो कंपनी से आती है ना उस टाइप की आवाज़ होगी गाड़ी की। तो चलो इसे कर देते फिट, फिर दिखाता आपको। तो ये देखो दोस्तों, टाइम एंड चेन वगैरह लगा दी, टाइम बेल्ट वगैरह। तो ये देखो भाइयों ने नया डाल दिया, ये फिनर कंपनी की तो बेल्ट डाली है, और ये पुरानी, और ये पुराना आइडियल है, मतलब दोनों डाल दिया। और टेक्स पिन का इन्होंने बेरिंग डाला ओरिजिनल। तो भाइयों ने फिट कर दिया, अब ये कर रहे हैं बाकी का काम। तो इसीलिए वीडियो क्या आधा शूट हो रहा है। आज मेरी बहुत ज़्यादा तेज़ तबीयत ख़राब है, इसलिए मैं शूट नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन भाई एक नंबर कर रहे हैं। बाकी आप टेपेटो की सेटिंग है जो मैं कर दूँगा, अभी बस ये फिट हो जाए सारा काम। और देखो टेपेट सेटिंग की वीडियो मैं ना अलग से बनाऊँगा, क्योंकि अभी मेरे को अच्छे से समझाने को नहीं हो पाएगा, क्योंकि टेपेट मिलाना बहुत इतना आसान नहीं है, इसलिए वो वीडियो मैं अलग से बनाऊँगा। अगर आप मुझे कमेंट में बोल दोगे तो मैं बना कर डाल दूँगा। चलो करने देते भाइयों को और फिट। भाई गाड़ी दिल्ली से आई है, इसीलिए मैं आज घर पर रेस्ट नहीं कर रहा, वरना शायद और कोई गाड़ी होती तो मैं घर पर चला जाता, इतनी तबीयत ख़राब है। लेकिन गाड़ी बहुत दूर से आई है, तो मैं काम पूरा एक नंबर ही करके दूंगा गाड़ी, यानी कस्टमर का जब तक चेहरे पे हंसी नहीं आई, जब तक मेरे को सुकून नहीं आएगा। तो चलो करते हैं और कंप्लीट। तो ये देखो दोस्तों, इनके व्हील के बेरिंग है, ये भी चेंज करवाए हैं हमने, ये देखो नया डलवा दिए, दोनों चेंज हुए हैं। उधर का भी चेंज हुआ है, ये देखो वो रखा, उधर का भी कंप्लीट चेंज हो चुका है, और इधर का भी। ये भी बहुत ज़्यादा नॉइज़ पैदा कर देते हैं, तो ये भी हटा रहे हैं, यानी सर जी को एक नंबर करके दे रहे हैं, मतलब जाने के बाद में दिक्कत ही नहीं आएगी इनको। ये देखो पूरा कंप्लीट एक नंबर, फर्स्ट क्लास। तो ये नया डलवा दिया, ठुकवा दिया, प्रेस पे ठुक्का आया है, दूसरा वाला शायद आ रहा है ठुक्कर, या फिर आ चुका है। ये देखो ये भी आ, ये देखो दोनों में ठुक्का आ चुके हैं नए भी। तो चलो इन्हें फिट करते हैं, फिर गाड़ी कंप्लीट है, फिर चला के देखेंगे बढ़िया तरीके से। चलो तो ये देखो दोस्तों, ऑयल पल्टी भी हो गई गाड़ी की, अभी ऑयल डालने का काम चल रहा है, और वायरिंग का काम चल रहा है इसका बहुत ज़्यादा, मतलब वायरिंग बहुत ख़राब कर रखी थी, उल्टे सीधे करंट लेकर वायरिंग लगा रखी थी। अब इसका यानी पूरा ओरिजिनल वायरिंग लगा रहे हैं, जो कंपनी से आती है ना उसी बेस पर काम कर रहा है। चलो ऑयल देते हैं, फिर चला के दिखाएंगे, मज़ा आएगा गाड़ी को चलने में, कस्टमर का रिव्यू भी लेंगे कैसा लगा। तो दोस्तों गाड़ी तैयार है, गाड़ी का हमने काफ़ी कुछ यानी सर्विस का जो काम है वो पूरा कर दिया। तो सर जी और हम टेस्ट ड्राइव भी लेके आए हैं, लेकिन वीडियो बनाना भूल गए थे, तब हम आधे रास्ते में रिटर्न हो रहे तब बना रहे वीडियो। तो ये देखो गाड़ी का कंप्लीट है सब कुछ, यानी क्लच वायर वगैरह ये सब हार्ड थे, और CNG पे है ना गाड़ी, CNG पे चल रही है गाड़ी, काफ़ी बढ़िया। और यानी चेक तो हमने सब पे कर ली, पेट्रोल पर भी बढ़िया है, CNG पर भी चेक कर ली, बढ़िया है। और सब जो वो आवाज़ थी घू की अब बिल्कुल भी नहीं है ना, नहीं वो तो खत्म हो गई है ना, यानी जो आवाज़ आई थी दोस्तों बहुत भयंकर, यानी हल्की से 40 से ऊपर स्पीड जाते हैं, इसमें बहुत भयंकर आवाज़ आ रही थी। तो वो आवाज़ के लिए आगे के दोनों बेरिंग डाले हैं, और बाकी कैम वगैरह डाली है, क्लच वायर डाला है, मतलब गाड़ी की सर्विस की है, ऑयल वगैरह सब, यानी कंप्लीट सर्विस कर दी सर जी को 10,000 की किलोमीटर के लिए, कोई टेंशन नहीं। तो हाँ जी सर जी सही है सब कुछ, AC वगैरह सही, हाँ सब कुछ, यानी काफ़ी वायरिंग का भी काम करवाया, इनके बहुत सारी एक्स्ट्रा वायरिंग लगा रखी थी सर जी ने, तो सारी हटवा के पूरी ओरिजिनल फिटिंग पे करवाई है, यानी सब कुछ सारा करवा दिया सर जी का। तो बढ़िया है ना परफॉर्म, बढ़िया बिल्कुल परफेक्ट। तो ये सर जी हैं जो मेरे पास दिल्ली से आते हैं, है ना, दिल्ली है ना आपका, दिल्ली। हाँ तो दिल्ली से आते हैं। ये देखो अभी दिल्ली से इतनी दूर आया, लेकिन अभी क्या है 2 दिन से मेरी थोड़ा फीवर बहुत ज़्यादा था, इसलिए मैं थोड़ा अच्छे से इनसे यानी मिल भी नहीं पाया, बात भी नहीं कर पाया, सिर्फ काम ही काम में लगे रही हैं। तो चलो चलते हैं, अब इनको भी रवाना करते हैं सर जी को,
क्योंकि इनको भी रात हो जाएगी पहुँचते पहुँचते। तो चलो अब और चेक कर लेते हैं एक बार हल्का फुल्का, फिर इनको रवाना करेंगे। तो दोस्तों जो वीडियो ये आपने देखी ना अल्टो की, ये करीबन ये मान के चलिए आज से 4 से 5 महीने पुरानी वीडियो है। तो मैं डालना भूल गया था, मतलब बना तो लिया था। तो ये वीडियो को आज मैं अब डाल रहा हूँ, मतलब 2023 में शूट की गई थी ये वीडियो, अब 24 में जाकर डल रही है। क्योंकि मेरे ध्यान से उतर गया था और मैं डालना ही भूल गया था। और उस टाइम पे जिस टाइम पे मैंने ये जब शूट कर रहा था ना, मेरे को इतना तेज़ फीवर था कि मान के चलिए मेरी बिल्कुल हाथ उठाने की भी श्रद्धा नहीं थी। लेकिन फिर भी मैंने, क्योंकि ये दिल्ली से आए थे भाई, इसलिए इनके खातिर ही मैं उस दिन शॉप पर गया था। और उस टाइम पे मेरी 5-6 दिन की छुट्टी भी हुई थी, तो इसीलिए मैं गया था। तो मेरे को लगा हाँ भाई शूट भी करना ज़रूरी, क्योंकि गाड़ी के इंजन में बहुत नॉइज़ थी, गाड़ी के चलते टाइम बहुत नॉइज़ थी। और ये भाई है जो मेरे से काम कराने के लिए दिल्ली से आते हैं मतलब, तो मैं इसीलिए मैंने उस दिन किया था। तो मैं डालना भूल गया, क्योंकि उस टाइम के बाद में फिर मैं 5-6 दिन छुट्टी पे ही था, इसलिए मेरे दिमाग से भी निकल गई। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और डालना भूल गया मैं, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा कि काफ़ी टाइम में डालना भूल गया। जो भाई हैं जो वो भी हमारे सब्सक्राइबर हैं, यूट्यूब के जरिए जुड़े थे, तो वो भी देखेंगे तो वो भी शौक होंगे कितने टाइम बाद डल रही है उनकी वीडियो। तो चलो वीडियो देखो, वो वीडियो आपने देख ली तो बताओ वीडियो कैसी लगी। और ये जो कैम है ना दोस्तों, ये देखो ये कैम घिसती क्यों है ये और बता दूँ। ये कैम क्या, जिसमें अपन कोई ख़राब आयल या जैसे जो सर्विस है ना, वो अपन सोचते हैं ना भाई 10,000 ही चलिए अभी चलने दो, और जब ज़्यादा चला देते हैं तब ये निशान आते हैं कैम पर, तब जाकर कैम कटती है। अगर अपन टाइम टू टाइम सर्विस कराएंगे तो ये चीज़ें प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इंजन की नॉइज़ इतनी गंदी कर देती है कैम जाने के बाद में, बहुत गंदी। तो भाई को भी काफ़ी मज़ा आ गया, तो भाई भी काफ़ी खुश होकर गए थे। 2 दिन लगे थे खैर भाई के इस काम में, क्योंकि उनको और भी बहुत से काम किए थे। तो चलो कमेंट करके बताओ कि वीडियो कैसी लगी, और अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम है तो दोस्तों वही मेरे को कमेंट करो, मैं अपने नंबर दूंगा और आपको अच्छा से अच्छा सजेशन दूंगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।